तो गाइस टाइसन बिना आईटीआई का बिजली वाला बना हुआ था और इसने पूरा चलती लाइन में ये पूरा तार काट लिया और इसको खुद से भी करंट लगा इसको बहुत भयंकर वाला। अब रहना पड़ा तो ना ये देख बिना सकते हो आप इसे। बिना पंखे के रहना पड़ा ना तुझे। हाँ, मजे आ रही मजे, बिना पंखे के मजे आ रही। इधर को पनिशमेंट मिल रहा है, ठीक है? ठीक है भाई। सुबह हो गई।